सब्सक्राइब कीजिए शिवम टेक्निकल गुरु को। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आने वाले वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो देखिए, मैं आपको बताने वाला हूँ रिंगटोन कैसे सेट करते हैं। तो आपको पहले अपने मोबाइल के सेटिंग में चले जाना है। तो देखिए, मैं यहाँ पे सेटिंग ओपन कर लिया। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलता होगा यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन। तो आपके मोबाइल कोई भी कंपनी हो, आपको ऊपर नीचे कहीं भी मिल सकता है, आप अच्छे से इसे ढूंढ लीजिए। उसके बाद यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन पे आपको क्लिक करना है। तो देखिए, मैं इस पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद आपको रिंगटोन का ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ पे देखिए रिंगटोन ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे रिंगटोन पे आपको क्लिक करना है। तो देखिए, मैं इस पे रिंगटोन पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप जितना सिम लगाए होंगे, जैसे 1 2 3 4 जो मतलब 2 3 लगा देते हैं आप सिम, तो यहाँ पे शो करता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं 2 सिम लगाया हूँ। तो यहाँ पे मुझे किस सिम पे लगाना है उसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो हमको सेकेंड सिम पे लगाना है। तो देखिए, मैं सेकेंड सिम पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो आपके मोबाइल वाले फ्री रिंगटोन देते हैं, यहाँ पे आपको शो हो रहा है। आप यहाँ से जो ये क्लिक मार्क है यहाँ पे लगा करके इन सबको सेट कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि मैं जो म्यूजिक को डाउनलोड करके लगाना चाहते हैं, तो आपको ऐड पे क्लिक करना है। तो देखिए, मैं ऐड पे क्लिक कर देता हूँ। ऐड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जितने भी आप म्यूजिक डाउनलोड किए हैं, रिंगटोन अच्छे से डाउनलोड किए हैं, आप यहाँ से लगा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको मिल जाते हैं बहुत सारे, यहाँ पे देख सकते हैं ऑडियो आपके भी मिल जाते हैं। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे भी सेलेक्ट कर करके आप इसको सेव कर सकते हैं। तो देखिए, आप इस प्रकार से अपने मोबाइल में रिंगटोन को सेट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आपको अच्छे से रिंगटोन सेट करना आ गया होगा। तो आज वीडियो से नहीं, थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो भाइयों।